guys, now I'm back to my room and बाहर हल्ला हो रहा थोड़ा सा, so थोड़ा सा it's fine and बहुत ज़्यादा थक गए हैं हम, तो अभी रेस्ट कर रहे हैं and now this room is a really aesthetic, मुझे तो बहुत पसंद है। एंड मिलते हैं आपको जब कोई हम फन एक्टिविटी कर रहे होंगे, मे बी रात को बॉनफायर के टाइम पे, तब तक के लिए सी यू। ठीक है, एक दो दिन में देखो जी, एक दो दिन में देखो जी। मैं तो गलत आदमी है। मैं देखा लिखा भैया लिखा लिखा। तो उसके बाद मैंने मुड़ के ना देखा। ओ को मासी पियपी टू टू। ये लड़की आँख मारे मारे ये। Player 241 eliminated। 1 2 3 शुरू। इतना भी मुश्किल ना था। मैं बालक है, मैं राजी भी ना होती बात तक कि मैं तार गया, पर तो तेरी बात तेरे तो दुखी भी हूँ मैं कि तू इस तार गई। मैं सारी ना जीती हूँ। हाँ तो कितने स्ट्रगल था जीती है। रुक जा, 1 2 3 तो होने दे। 1 2 3 स्टार्ट। रितु ने दे पूरा अंगा लगा रखा, ऊपर था नीचे था। बैठे जीत गया, बेइज्जती करवा रखे तूने। टीना जीत गया। ए भगवान, नहीं तू जा मैंने बात समझ जीता है। ए बेइज्जती मत करवा दी बेइज्जती। मैं सच बताऊंगा, मेरा खती भी अंगा लगा के सच बताऊंगा। मैंने छोड़ दिया था, बूझ ले। यो तो थोड़ी देर पहले तेरे हैंडसम छोरे रिकॉर्ड बना के रखे, मेरे तो लेवे गए हो। ये तो मेरा ओपोनेंट था यो। ए बेशक ओपोनेंट थोड़ी देर पहले तेरे तो सुथरे छोरे काट के लिया था यूट्यूब पर तो यो। मेरे तो भाई रात हो गया, मने मेरी बेबी रात गया और के बेटा ना रात हो गया। अरे तू सच मत मना रात गई। हां चल रही मतलब 1 देर पहले हाथ की जा लिया तेरा, 20 सेंटर में करी सने। 1 2 3 वाह वो देख ले क्या तुम सर तो बीच में अटक गए। हार जीत तो होती रहती है। या 20 साल की है छोरी। बेबे तो क्यों रखा है? वो क्या कड़ा की खा रे रोटी ये 11 साल की है, तू 20 साल के रजी हुई अंडा है, शर्म आनी चाहिए तने। हाँ कितने बेटा तेरी बाण की है, मेरे लिए मारना बेटा मेरी बात। ए भगवान, तब पंजा लड़ो के लड़ो ये देखियो। हाथ फरक जा भाई, मेरे से पोजीशन वाली थी सच बताऊंगा। तू कर लेता भी कोई अपनी मम्मी का सम्मान कर दी ए बबे आंटी का छोड़ोगे आंटी सांस लेने में दिक्कत तो नहीं है ना? ये कसम लेवा झूठी मम्मी लाने दे। अरे मैं लगा 1 हाँ चल 3 स्टार्ट। ओहो ए राम, सच्ची में घी खा रहे हो? ओए आ मर गई। जीत गए थारी बाण चिंकी इतने पंजे लड़ाई में जीत जाएगी, इतने जीत जाएगी कि ना सोची नहीं होगी। एक मैं जीती है बेटी से पाँच एक मैं जीत कर लगी हुई थी बहुत भूख, और हमने बना लिए चावल। तो देखो यहाँ ये लगी हुई है मोटी मोटी खाना खाने, और हम अंदर किचन में पूरी तैयारी कर रहे हैं। यहाँ पे हमने चावल बनाए हैं, और थोड़ी देर बाद, ये तो हमारे इवनिंग स्नैक के टाइप में, हम 9 बजे के आसपास फिर से कुछ खाएंगे, लाइक समथिंग नॉन वेज, और मेरे को भी खाना है। तो बाय बाय। क्या हो गया? कुछ नहीं बोलेगा। एक और है, वो शायद साहू भीतर बड़ा रहा, उस तो ड्रेस वगैरह सब पर ऐसा कोई साथी हो, ये बेटे इसके पीछे में इन्हें आगे के दौर नहीं रखनी हो। नाच लेगा लड़की के साथ को ना।
अब जगा जाए, ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो, रात दिन की बुझा जाए, नीले नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए, हमको तरसाए। ये गुड आगे सामने बैठ जाओ, बैठ जाओ। तेरे तक की गोरीए नैन चलदी कुड़ी बदला दी पैन सर तेनू बिजली बिजली कैन तेरे उत्ते गिरदी तड़के रैन सिंड्रेला। अड़ा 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 मेरे गोडे गोडे चा आगे नहीं चलेगी दारू सरिया मुझे यार मेरा बंगला गया कभी अनसम लागे कोई नजर तारा मेरी जान की। बहुत कटारा तेरी बदला से सही बताओ बदला से। मैं हूँ मेरे बच्चे यहाँ पे पार्टी कर इरा तू नाच ले ले यो फोनी इत दे दे मानू ते ले उड़ा ले नाच ले आजा आजा नाच ले। झुलाना चालू है। मेरा क्रिएटिव पीछे मारा है। इतना तो यही लाओ पल पल न माने टिंकू जिया हाँ टिंकू जिया इश्क का मंजन घिसे है पिया। पल पल न माने टिंकू जिया हाँ टिंकू जिया इश्क का मंजन किसे है पिया। मस्ती चढ़ी मैं दीवाना हो गया। कोई ना चलना दे। बस ये अजगर कितना आ गया। फेमस कर ले करना चिंकी दया
टिंडे ना को बुला ले कितने अंधेरे में है। ये शिमला है और यहाँ पे हमारी